ये है नो ब्लॉक, यानी ब्लॉकेज को खोल देता है। एक सिरप 5 काम। एनाल्जेसिक है, यानी दर्द को मिटा देता है। एंटीपायरेटिक गुणों से युक्त है, बुखार को खत्म करता है। कंजेशन को खत्म कर देता है, जो जकड़न हो जाती है। एंटी एलर्जिक, बदलते मौसम में एलर्जी होती है उसे भी ठीक करता है। और एक्सपेक्टोरेंट गुणों से युक्त है, फेफड़े में जो बलगम जमा हो जाता है उसे पतला कर कर रिलीज कर देता है। बनाने वाली कंपनी है स्टार मैनकाइंड। 60 ml का ये सिरप 70 रुपए में उपलब्ध है। इसमें पैरासिटामॉल 125 मिलीग्राम की मात्रा में और फेनिनेफ्रिल 5 मिलीग्राम की मात्रा में, क्लोरामफेनिरामाइन मालिट 1 मिलीग्राम और सोडियम साइट्रेट 60 मिलीग्राम की मात्रा में होता है, जो बच्चों के लिए बहुत ही बेस्ट रिजल्ट देता है। सर्दी, खांसी, जुकाम और बदलते मौसम में जो भी तकलीफें होती हैं सबको ठीक करता है। नो ब्लॉक सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार के लिए